सो वर्कआउट तो हो गया हमारा डन आज लेग्स वर्कआउट का, और आपको हालत दिख ही रही होगी गौरव भैया ने जैसे वर्कआउट कराया हमारा। मेन चीज होती है रिकवरी, जैसे हमारी मसल ग्रो होती है, जिम में आ गए तो हमने मसल तोड़ दी, बट अगर वो रिकवरी ही टाइम से नहीं हुई तो कोई यूज नहीं है। और मेरे पास काफी लोगों के क्वेश्चंस भी आते हैं कि रियल सप्लीमेंट जो आप यूज करते हो वो कहाँ से यूज करते हो, तो उसी बारे में आज हम बात करेंगे। बट उससे पहले हम लोगों का कुछ पॉइंट ऑफ व्यू लेना चाहते हैं उस चीज के ऊपर। आस्किंग पीपल इनटू द जिम, तो कभी आपको फेक सप्लीमेंट या फिर फेक प्रोटीन डिवीलर हुआ है? हाँ हुआ तो है। कहाँ से? मैंने अमेज़न से मंगाया था। और आपने? फ्लिपकार्ट से। बहुत स्टोरी सुनने को मिल रही है ऑनलाइन प्रोटीन सप्लीमेंट के बारे में, और घर पे फेक प्रोटीन्स भी डिलीवर हुए हैं भारी मात्रा में, जिनसे सामान बरामद हुआ है जिसमें ये फेक सप्लीमेंट्स बना रहे थे। गाइस, इंटरनेट पे बेचे जाने वाले आधे से ज्यादा सप्लीमेंट फेक होते हैं, तो इसलिए प्रोटीन कहीं से भी लो, मेक श्योर वहां से लो जिस पे भरोसा हो। इसलिए मैं अपना प्रोटीन पाउडर, क्रिएटिन और अदर सप्लीमेंट सिर्फ HyugaLife से ऑर्डर करता हूँ। HyugaLife एक ऐसा सप्लीमेंट प्लेटफॉर्म है जहाँ पे आपको हर एक ब्रांड के सप्लीमेंट मिलेंगे ही मिलेंगे, और HyugaLife ये प्रोडक्ट डायरेक्टली ब्रांड के सोर्स से करते हैं। उसके बाद HyugaLife इन सप्लीमेंट की रैंडम लैब टेस्टिंग भी करते हैं। तो अगर असली सप्लीमेंट चाहिए तो HyugaLife की वेबसाइट पे जाके टेस्ट रिपोर्ट देख के ही ऑर्डर करो। याद रखो, सप्लीमेंट ले रहे हो तो सिर्फ असली चीज लो, जैसे मैं अपने सप्लीमेंट ऑर्डर करता हूँ सिर्फ HyugaLife से। Hey guys, welcome to another video on my YouTube channel on Shashank Singh Fitness। और आपको बैकग्राउंड देके पता चली होगी हम हमारा रखे जिम में, सो इट्स गोइंग टू बी वर्कआउट वीडियो जिसमें मैं ट्रेन करने वाला हूँ आज प्रॉपर लेग्स। लेग्स यूजुअली मैं वीकेंड्स में ट्रेन करता हूँ क्योंकि काफ़ी ज़्यादा टाइम रहता है, बट दिस वीकेंड इज ऑक्यूपाइड विद सम ऑफ द शूट्स। तो मैंने सोचा आज वीकडे है, फ्राइडे है, इसको फटाफट कंप्लीट कर लूँ। 1 घंटा मैंने निकाला था, बट मैं आधे घंटे पहले ही मैंने अपना अलार्म सब कुछ सेट कर रखा था ताकि मुझे एक्स्ट्रा टाइम मिल जाए अपने कार्डियो के लिए भी। सो इट्स गोइंग टू बी मोर ऑफ फन वर्कआउट एंड इंटेंस टाइम एज वेल, बिकॉज आदित्य को मैंने बुलाया है। आई गेस आदित्य को आपने पहले इस वीडियो या फिर पूरे चैनल पे नहीं देखा, सो आई एम गोना मीट यू विद हिम एज वेल। सो काफ़ी अच्छा वर्कआउट रहने वाला है। एंड मैंने प्री वर्कआउट मील में अभी आज लिया था जस्ट सबवे लार्ज, और साथ में 3 ग्राम ऑफ क्रिएटिन। मसोले के फटाफट जिम में आया हूँ एंड लेट्स गेट द थिंग स्टार्टेड। Yeah, I spit raps like a heart attack, fast fatal heart impact, past painful scars. In fact, I blast tasteful bars and pass. I back up my actions, fact don't ask, grab reactions, jacked attack with every word, then act with class as they hear me snap. I got nothing to lose, cause I fought and felt the bruise. Now I'm not the one confused, call the shots and they produce. I ain't lost, I'm finally loose, pick a new silver excuse. I need the views to boost me to a new abuse of being used. Everybody wants a piece now, y'all can rest in peace now. You're dead to me, so peace out. Remember you're discreet out, get ready for defeat now. I'm gonna make you bleed out, listen on repeat now and weed out all the weak now. Get up and make a change, don't remember yesterday. अभी था कटिंग पीरियड जस्ट खत्म हुआ है। आने अभी तो कितना 120 केजी के रैप्स निकलेंगे, जो भी निकलेंगे आने वाले 1.5 महीने में ना, इसको 150 से 200 केजी तो कट देंगे। क्यों शशांक भाई, कैसे देंगे ना गौरव भाई, आराम से। अब बंदे लेग स्ट्रेन करते हैं, उनको पता नहीं होता कि कैसे करना है, तो हैवी वेट पे कम रेप्स या लाइट वेट पे ज्यादा रेप्स, क्या प्रेफर करना चाहिए बंदे को? इट डिपेंड्स अपॉन द पर्सन, या मतलब उसकी जो वर्कआउट करते कितना टाइम हो गया उसको। और जैसे अगर मान कोई भी बिगिनर्स है तो सबसे पहले में ध्यान देना पड़ता है कि उसकी मोबिलिटी के बारे में, फ्लेक्सिबिलिटी के बारे में। अब हम कुछ भी एक्सरसाइज रेपिटेशन बोल देते हैं कि आप इतने सेट के इतने रैप लगा दो, हमें पता ही नहीं कि उसका प्रॉपर कैलिबर क्या है। तो इट डिपेंड्स अपॉन द पर्सन एट द टाइम ऑफ ट्रेनिंग उसको कितना हो गया है। एंड अगर किसी को लेग ट्रेनिंग करते हुए
अगर मान लो रिजल्ट्स नहीं आ रहे हैं, यू ओनली नीड टू ट्रेन डाउन इन वेरिएशन। कोई हैवी वेट लगाने की जरूरत नहीं है, जितना आपकी बॉडी अलाउ करिए उतना करो। जस्ट लाइक आज हमने एक वेरिएशन ऐड किया है और हमें कुछ नया सिग्नल मिला, लेग्स आर गेटिंग फटीग। और अगर आप अकेले ट्रेनिंग कर रहे हैं लेग्स को, तो आप प्लीज मत कीजिए, क्योंकि आपका दिमाग ना, आप कभी भी आपके दिमाग से बाहर नहीं जाते हैं। द थिंग इज, अगर आप घर से सोच के आए कि हाँ आज मैं ये एक्सरसाइज, आज मैं लेग्स करूँगा, तो समवेयर इन आवर सबकॉन्शियस माइंड हमारा ब्रेन पूरा एक पाथ सेट कर देता है कि भाई हाँ जिससे ये एक्सरसाइज करवानी, ये मतलब पूरा एक ब्लूप्रिंट होता है। तो जैसे आप लगा रहे थे 10 रेपिटेशन, तो 10 रेपिटेशन आप अपने दिमाग के हिसाब से लगा रहे थे, तो दिमाग का काम क्या है, हमें बचाना इंजरी से। तो 10 रेपिटेशन के बाद जब एकदम से मैं आता हूँ और मैं बोलता हूँ कि 4 और, फॉर एग्जाम्पल मैं कहता हूँ कि 10 रेपिटेशन लगाओ आप, तो आपका दिमाग 10 के हिसाब से अपने आपको प्रिपेयर कर लेता है। और जब 7-8 तक पहुँचता है दिमाग, द ब्रेन इज लाइक कि हाँ बस 2 और है चीजें, एंड सडनली जब मेरी तरफ से कमांड आती है कि 5 और, तो जो एक्स्ट्रा जो 3 है ना, वो आपको आपके कंफर्ट जोन से आउटसाइड पुश करता है, वहीं से ग्रोथ होती है। द सेट डजंट चैलेंज यू, विल नेवर चेंज। Yeah, I spit raps like a heart attack, fast fatal heart impact, past painful scars. In fact, I blast tasteful bars and packs. I back up my actions, fact don't ask, grab reactions, jacked attack with every word, then act with class as they hear me snap. I got nothing to lose, cause I fought and felt the bruise. Now I'm not the one confused, call the shots and they produce. I ain't lost, I'm finally loose, pick a new silver excuse. I need the views to boost me to a new abuse of being used. Everybody wants a piece now, y'all can rest in peace now. You're dead to me, so peace out. Remember, you're just freaked out. Get ready for defeat now, I'm gonna make you bleed out. Listen on repeat now and weed out all the weak now. Get up and make a change, don't remember yesterday. If you got something to say, speak your mind before your grave, cause your life is yours to save. Ain't nobody gonna change, everybody stays the same. So be different, make a name, like huh? a soldier, I keep on moving forward, always getting closer, march until it's over. And just like a soldier, I keep on moving forward, always getting closer, I'm marching till it's over. And just like a soldier, I keep on moving forward, always getting closer, marching till it's over. And just like a soldier, I keep on moving forward, always getting closer, marching till it's over. It's ridiculous, I'm spitting this meticulous and limitless, while others out there spitting shit got hits up on the charts and shit. I see why other artists quit, cause people don't reward good shit, they अरे नहीं, 1 3 1 नीचे जाना, 1 ब्रेकिंग, 2 नीचे जाना, 3 4 2 3 एक बार नीचे जाएगा, पता है तो यहाँ पे ये 3 ये 4 ऊपर 2 3 4 होगी बिना 4 मिनट, 1 2 3 4 1
तेरी भी गाड़ी है